लेकिन इस वीडियो के बारे में मैं ज़रूर कहूँगा कि आप इस वीडियो को आपके मोबाइल में ज़रूर सेव कर लीजिएगा, ताकि जब भी आपके सामने कोई जवान लड़का, कोई बेकदरा अपने माँ बाप के बारे में यूं कहता हुआ आपको नज़र आए कि हमारे माँ बाप ने हमारे लिए किया ही क्या है, तब उस नाअहल, उस नालायक लड़के को ये वीडियो दिखा देना। खामोश वीडियो है ये। इस वीडियो में कोई स्क्रिप्ट नहीं, कोई डायलॉग नहीं। जिस किसी ने भी इस वीडियो को शूट किया है ना, उसने दुनिया के तमाम वालिदैन की दुआएं ले ली हैं। इस वीडियो को सेव कीजिए, शेयर कीजिए, पसंद कीजिए, और इस वीडियो के जरिए जो कुछ भी आपको साफ साफ Likey